तो हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अनदर न्यू ब्लॉग। तो साउंड देखो क्या मस्त लग रहा है आज का। तो व्हाट साउंड। तो गाइस ये रहा, तो ये पानी का साउंड है गाइस। तो उधर से आ रहा है। तो फ्रेंड्स हम लोग नहाने आए थे गाइस। हम लोग का यहाँ पर झरिया जो बोलते हैं हम लोग, आप लोग बताना आप लोग क्या बोलते हैं। हम लोग तो झरिया बोलते हैं। तो हम लोग झरिया नहाने आए थे मेरा दादा के साथ, तो वहाँ पर नहा रहे हैं। तो अभी वो नहा लिए हैं, अभी जाएंगे। तो फ्रेंड्स सुबह का ब्लॉग वीडियो है गाइस। तो व्यू क्या मस्त लग रहा है गाइस। तो फ्रेंड्स ये पत्थर देखो गाइस, क्या बड़ा बड़ा है गाइस, काफ़ी बड़ा है पत्थर। गतला है ला चल। तो फ्रेंड्स अभी हम लोग जा रहे हैं, चलो चलते हैं। तो फ्रेंड्स अभी मेरे को मस्त सा फ्लावर दिखा गाइस, क्या बोलते हैं आप लोग कमेंट में बताना, मुझे नहीं आता। तो फ्रेंड्स ये देखो फ्लावर क्या मस्त लग रहा है गाइस। आज क्या मस्त चीज़ दिखा आज मेरे को। फ्रेंड्स ये फ्लावर का नाम है गाइस अमोरी। अमोरी तो मुझे अभी पता चला गाइस, ये फ्लावर का नाम है अमोरी। बताना कमेंट करके आप लोग के तरफ क्या बोलते हैं ये फ्लावर का नाम। मतलब कि हर जगह अलग अलग नेम होता है गाइस फ्लावर्स का। तो काफ़ी उगा है गाइस, मतलब बहुत सारा है यहाँ पर फ्लावर। ये देखो, इधर देखो, उधर देखो, और उधर भी है गाइस। फ्रेंड्स अभी चलते हैं, घूम लिए। अभी मैं जा रहा हूँ, मेरा दादाजी तो पहुँच चुके हैं शायद, ये इधर रह चुका था पीछे। तो अभी ये ब्लॉग वीडियो को ऐसे ही पेंट करते हैं गाइस। तो ब्लॉग वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक कमेंट शेयर और सब्सक्राइब करने को मत भूलना गाइस। चलो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग पे, बाय।